पत्थर फेंक रहा हूँ। चंद्रकांत देवताले। मेरी किस्मत में यही अच्छा रहा। मैं मरने से न तो डरता हूँ, न बेवजह मरने की चाहत सजोए रखता हूँ। एक जासूस अपनी तहकीकात बखूबी करे, यही उसकी नियामत है। किराए की दुनिया और उधार के समय की कैंची से आजाद हूँ पूरी तरह। मुग्ध नहीं करना चाहता किसी को। मेरे आड़े नहीं आ सकती सस्ती और सतही मुस्कुराहटें। मैं वेश्याओं की इज्जत कर सकता हूँ, पर सम्मानितों की वेश्याओं जैसी हरकतें देख भड़क उठता हूँ पिकासो के सांड की तरह। मैं 20 बार विस्थापित हुआ हूँ और जख्मों, भाषा और उनके गूंगेपन को अच्छी तरह समझता हूँ। उन फीतों को मैं कूड़ेदान में फेंक चुका हूँ जिनसे भद्र लोग जिंदगी और कविता की नापजोक करते हैं। मेरी किस्मत में यही अच्छा रहा कि आग और गुस्से ने मेरा साथ कभी नहीं छोड़ा, और मैंने उन लोगों पर यकीन कभी नहीं किया जो घृणित युद्ध में शामिल हैं और सुभाषितों से रौंद रहे हैं अजन्मी और नन्ही खुशियों को। मेरी यही कोशिश रही पत्थरों की तरह हवा में टकराएं मेरे शब्द, और बीमार की डूबती नब्ज को थामकर ताजा पत्तियों की सांस बन जाए। मैं अच्छी तरह जानता हूँ 3 बांस, 4 आदमी और मुट्ठी भर आग बहुत होगी अंतिम अभिषेक के लिए। इसीलिए न तो मैं मरने से डरता हूँ, न बेवजह शहीद होने का सपना देखता हूँ। ऐसे जिंदा रहने से नफरत है मुझे जिसमें हर कोई आए और मुझे अच्छा कहे। मैं हर किसी की तारीफ करते भटकता रहूं, मेरे दुश्मन न हो और इसे मैं अपने हक में बड़ी बात मानूं। तुम्हारी आंखें। ज्वार से लबालब समुद्र जैसी तुम्हारी आंखें मुझे देख रही है, और जैसे झील में टपकती है ओस की बूंदें, तुम्हारे चेहरे की परछाई मुझ में प्रतीक्षण। और यह सिलसिला थमता ही नहीं। न तो दिन खत्म होता है न रात। होठों पर चमकती रहती है बिजली, पर बारिश शुरू नहीं होती। मेरी नींद में सूर्य चंद्रमा जैसी परिक्रमा करती है तुम्हारी आंखें। मेरी देह को कभी कंदरा, कभी तहखाना, कभी संग्रहालय, तो कभी धूप चांदनी की हवाओं में उड़ती पारदर्शी नाव बना देती है। मेरे सपने पहले उतरते हैं तुम्हारी आंखों में, और मैं अपने होने की असहायता से दबा उन्हें देख पाता हूँ जागने के बाद। मरुथल के कानों में नदियाँ फुसफुसाती है, और समुद्र के थपेड़ों में झाग हो जाती है मरुथल की आत्मा। पृथ्वी के उस तरफ से एकटक देखती तुम्हारी आंखें मेरे साथ कुछ ऐसे ही करिश्मे करती है। कभी कभी चमकती है तलवार की तरह मेरे भीतर, और मेरी याददाश्त के सफ़ों में दबे असंख्य मोरपंख उदास हवाओं के सन्नाटे में फड़फड़ाते परिंदों की तरह छा जाते हैं उस आसमान पर जो सिर्फ मेरा है। मैं आता रहूंगा तुम्हारे लिए। मेरे होने के प्रगाढ़ अंधेरे को पता नहीं कैसे जगमगा देती हो तुम अपने देखने भर के करिश्मे से। कुछ तो है तुम्हारे भीतर जिससे अपने बियाबान सन्नाटे को तुम सितार सा बजा लेती हो समुद्र की छाती में। अपने असंभव आकाश में तुम आजाद चिड़िया की तरह खेल रही हो, उसकी आवाज की परछाई के साथ जो लगभग गूंगा है। और मैं कविता के बंदरगाह पर खड़ा आंखें खोल रहा हूं गहरी धुंध में। लगता है काल्पनिक खुशी का भी अंत हो चुका है। पता नहीं
पता नहीं कहाँ किस चट्टान पर बैठी तुम फूलों को नोच रही हो। मैं यहाँ दुख की सूखी आंखों पर पानी के छींटे मार रहा हूँ। हमारे बीच तितलियों का अभेद्य पर्दा है शायद। जो भी हो उड़ रहा हूं तुम्हारी खनकती आवाज के समुद्र पार। हंस ध्वनि की तान की तरंगों के साथ जुगलबंदी कर रहे हैं मेरे फड़फड़ाते होठ। याद है ना, जितनी बार पैदा हुआ तुम्हें मैंने बैंजनी कमल कहकर ही पुकारा। और अब भी अकेलेपन के पहाड़ से उतरकर मैं आऊंगा हमारी परछाइयों के खुशबूदार गाते हुए दरख्त के पास। मैं आता रहूंगा उजली रातों में चंद्रमा को गिटार सा बजाऊंगा तुम्हारे लिए। मेरे भीतर कहीं का भी फाटक खड़कता है, वह पूछती है कौन आया। मैं दाहिनी तरफ गर्दन घुमाता हूँ और दोहराता हूँ कोई नहीं। बीमार के लिए हर आवाज कुछ कहती है। उसे पत्थर तक पानी में तैरते सुनाई देते हैं। बाहर उसके लिए शब्द बंद हैं और भीतर लाइलाज लगती है उसे घड़ी की टिक टिक। मुझे लगा उसे मौसम के बारे में कुछ बताऊं, सुदूर उत्तर में हुए हिमपात और अपने आंगन में हो रहे पतझड़ के बारे में। पर पालतू चीनू की उदासी और उसके चेहरे ने मुझे रोक लिया। कवि की धड़कन की कुछ फितरत है उसमें और उसका प्रेम जैसे थकना नहीं जानता। जो बिस्तर पर लेटी हुई है जितनी, उससे कहीं अधिक है मेरे भीतर। उसे दूर जाते नहीं देख सकता, इसीलिए क्षितिज और बादलों की गहराई से मन डरता है। उड़ती और बहती हुई चीज़ों के बदले मुझे इस वक्त गड़े पत्थर और जमे हुए पेड़ राहत दे रहे हैं और मैं अपना काम ठीक से कर रहा हूँ। वह मेरी आंखों में जीवन को बांच रही है और मैं बखूबी छिपा पा रहा हूँ अपने भीतर हिलती हुई समूची पृथ्वी। तुम्हारी हथेलियों पर बरसों से दुखने का अभिनय करते मेरे कंधे और पीठ को सहलाती तुम्हारी हथेलियों पर मैंने क्या रखा। अगर इस तरह सोचने लगूं तो मुझे कहीं भी शरण नहीं मिलेगी, आंसुओं से छिपकर भी नहीं। धसकती हुई रातों और तड़कते हुए दिनों में तुम खड़ी रही मेरे साथ और तुमने मुझे गिरने नहीं दिया। दुख ने झपट्टे मारे हम पर और हमारे लोगों पर। दुश्मनों ने चाहा हर तरह से मोहताज बनाना आसपास की दुनिया को। मैं आग में घिर जाता, डूब जाता पानी में, हवा में बिखर जाता। पर तुम आग में पानी, पानी में आग और हवा में मिट्टी की तरह मुझे थामे रही। तुमने बर्दाश्त की मेरी आज़ादी और मूर्खताएं। उखड़ी पस्त हालत में तुमने मुझे बच्चे सा सुलाया। हम पर गिरे अंधेरे के धक्के टूटकर, पर तुमने बुझने नहीं दी भीतर की मोमबत्ती। तुम चाहती तो बन जाता मैं भी चतुर दुनियादार, शामिल हो जाता कहीं भी मुखौटे खरीदती भद्रजनों की भीड़ में। पर तुम जतन से पहुंचती रही पतझड़ और कड़वे दिनों के धब्बे, चमकाती रही पत्तियां, बर्तन और भीतर की धड़कनों के कोने कोने। मेरा चेहरा, आँखें, होठ, मेरे समूचे होने का असह्य हल्कापन और आग की तरह दहकते शब्द मेरे बिखर खो जाते पता नहीं किस गुमनाम इलाके में,
जो नहीं होती तुम्हारी धरती की तरह कड़क मुलायम हथेलियाँ।